सो हेलो गाइस, वेलकम टू रॉयल स्पोर्ट। और आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप अपनी यूट्यूब की जो वीडियो है उसके पीछे साउंड इफेक्ट्स ऐड कर सकते हैं। सो बिना टाइम वेस्ट ना करते हुए लेट्स बिगिन। सबसे पहले आपका अपना सबसे बढ़िया ऐप जो कि आप एडिटिंग के लिए यूज़ करने वाले हैं उसका नाम है InShot, जो कि आपको प्ले स्टोर से आराम से डाउनलोड करने के लिए मिल जाएगा। हमने इसे खोल लिया और आपकी स्क्रीन पे कुछ ऐसा डिस्प्ले आएगा। हम वीडियो पे क्लिक करेंगे क्योंकि हमें वीडियो एडिट करनी है। इसके अंदर आप फ़ोटो को भी एडिट कर सकते हैं। अब हम अपनी वीडियो को चूज़ कर लेते हैं कि हम कौन सी वीडियो लेंगे। कौन सी वीडियो लें, सबसे बढ़िया वाली। बढ़िया वीडियो बढ़िया वीडियो चूज़ कर लेते हैं हम। कौन सी वाली? चलो ये वाली वीडियो हमने चूज़ कर लिया। अब हम टिक पे क्लिक कर देंगे। ये वाली वीडियो नहीं, दूसरी वाली, सॉरी। हम दूसरी वाली वीडियो ले लेते हैं। हम दूसरी वाली वीडियो कौन सी वाली ले सकते हैं? हमने दूसरी वाली वीडियो सोच लिया है। हम लेंगे ब्लू कलर वाली ये वीडियो, जो कि बहुत ही मस्त है। अगर आपका ये साइज़ में फिट नहीं आ रहा है तो आप कैनवास पे जाके अपना साइज़ चूज़ कर सकते हैं, जो कि बड़ा ही आसान और बहुत ही बढ़िया काम होगा। अगर आपको फुल करना है तो आप फुल कर लो, और फिट करना है तो आप फिट पे क्लिक कर सकते हो। यहाँ पे आप म्यूज़िक पे जाओगे तो आपको 3 ऑप्शन मिलेंगे। इसके अंदर अगर आप इफ़ेक्ट पे जाते हो तो आपको इफ़ेक्ट्स देखने को मिल जाता है, और ये है सॉन्ग्स, जो कि इसके अंदर पहले से ही होते हैं। सिर्फ यही नहीं है, ये एल्बम्स है सॉन्ग की। हर टोन्स के एल्बम है। इसके अंदर 15 सॉन्ग लगभग होते हैं। हर एक के अंदर 10 से ज़्यादा सॉन्ग है। एक्सन के अंदर 14 है, और बस यही है इसके अंदर। और माई म्यूज़िक से आप अपने म्यूज़िक ऐड कर सकते हो, और इफ़ेक्ट्स पे जाके आप अपने जो चाहो आप अपने म्यूज़िक को ऐड कर सकते हो। फिर यहाँ पे हमने ये बजाया, पर आपको सुनाई नहीं देगा क्योंकि अभी मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। ये इसके अंदर आपको ये सब बहुत सारे देखने को मिल जाएंगे। इस वीडियो के एंड में हम आपको थोड़े बहुत एग्जाम्पल दे देंगे इस चीज़ के। इसके अंदर आपको बहुत सारे तरह के देखने मिल जाते हैं, हंसने के, या फिर और भी बहुत सारे होते हैं। या इसके अंदर आपको लाफ्टर के अंदर हंसने के लिए तो बहुत सारे अपलोज, यानी तालियों के अंदर भी आपको बहुत कुछ देखने को मिल जाएगा। बर्ड्स, इंसेक्ट्स और एनिमल्स, जो कि बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि आपको बहुत सारे इफ़ेक्ट्स और सॉन्ग्स देखने को मिल जाते हैं। मैं भी सारे डाउनलोड नहीं करे हैं। इस ऐप से आप बहुत कुछ कर सकते हैं। हम आपको आशा करते हैं कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा, जो कि मेन चीज़ है जिससे आपको अब हमारे चैनल की नई से नई नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। हमारा इंट्रो रेडी हो चुका है। हम इस वीडियो के एंड में आपको बहुत सारी टोन्स दिखाएंगे, जो कि बहुत अच्छी दिखती हैं और बहुत ही यूजेबल है। आप उन्हें इस ऐप से डाउनलोड कर सकते हो, और इसी ऐप में आप उन्हें यूज़ भी कर सकते हो। इस ऐप से आप अपनी पूरी वीडियो को भी एडिट कर सकते हो, जो कि मैं इस ऐप से करता हूँ।